قوانین کو اللہ نے بھیجا ہے اور اس کے لیے اللہ نے 124,000 انبیاء کو اتارا جنہوں نے دین کو پھیلایا. اب جب دین کے پھیلانے کا سلسلہ ختم ہوا تو دین کے بچانے کا انتظام امام کی شکل میں کیا اور اماموں نے اس دین کو بچایا کہ جیسے رسول خدا علیہ السلام کے بعد مولا علی علیہ السلام نے دین کو بچایا, ان کے بعد امام علی کے بعد امام حسن علیہ السلام دین کو بچاتے ہوئے نظر آئے اور اس کے بعد امام حسین علیہ السلام دین کو بچاتے ہوئے نظر آئے. تاریخ میں ملتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے 28 رجب کو مدینے کو ترک کر دیا تاکہ نانا کا جو دین ہے اسے بچایا جا سکے. تو نانا کے دین کو بچانے کے لیے 28 رجب کو امام حسین علیہ السلام نے مدینے کو چھوڑ دیا. جس طریقے سے مولا علی علیہ السلام رسول خدا علیہ السلام کے ساتھ ساتھ مولا علی علیہ السلام نظر آئے کہ جہاں جہاں بھی نصرت کا موقع آیا مولا علی نے آگے بڑھ کے نصرت کی. جس طریقے سے ایک بھائی نے دوسرے بھائی کی مدد کی اسی طریقے سے ایک بھائی کی اور ہمیں مثال ملتی ہے تاریخ میں, کہا کہ ایک بھائی جناب رسول خدا اور مولا علی تھے. کہا دوسرے بھائی کون تھے؟ کہا دوسرے بھائی امام حسن امام حسین علیہ السلام اور مولا عباس علیہ السلام کے صلوات پڑھ محمد وال محمد. دوسرے بھائی جناب عباس علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام. یہ جناب عباس علیہ السلام کون ہے؟ ایک صلوات پڑھ محمد وال محمد. آپ حضرات متوجہ رہیں, مولا عباس کا ذکر ہو رہا ہے, آپ متوجہ رہیں تو آپ ملاحظہ فرمائیں کہ جناب عباس علیہ السلام کون ہیں. کہا عباس علیہ السلام وہ ہیں جس کی تمنا مولا علی نے کی تھی. علی نے کبھی زندگی میں کوئی تمنا نہیں کی, ایک تمنا کی تھی. کسی تمنا کی تھی؟ کہا کہ میرے گھر میں ایک ایسا سزا بچہ پیدا ہو جو کربلا میں میرے بیٹے حسین کے کام آ سکے. تو پروردگار نے اس کا انتظام بھی کیا اور جناب ام المنین جو ہے خادمہ بن کر کے جناب مولا علی علیہ السلام گھر میں تشریف لائیں. جب گھر میں آئیں تو سب سے پہلے جناب سیدہ کی ڈیوڑی پہ بوسے دیے. اب بوسے دینے کے بعد امام حسن اور امام حسین علیہ السلام سے کہا کہ دیکھو میں تمہاری ماں کی حیثیت سے نہیں آئی ہوں بلکہ تمہارے کنیز کی حیثیت سے آئی ہوں. تو جناب ام المنین کا یہ جو انداز ہے کہ امام حسن علیہ السلام امام حسین علیہ السلام کی خدمت ایک کنیز کے انداز سے کیا کر رہی ہیں, کبھی بھی یہ نہیں جتایا کہ میں تمہاری ماں ہوں, ہمیشہ یہ بتایا کہ دیکھو میں تمہاری کنیز ہوں اور تم ہماری مالکہ کے بیٹے ہو.
यही जब जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम दुनिया में आए तो तारीख मिलता है हुजूर अब्बास ने पढ़ा, जब जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम आए तो जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम ने किसी के हाथ में आंखें नहीं खोली, जिस तरीके से मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपनी आंखें नहीं खोली थी। जब 3 दिन के बाद रसूल खुदा अलैहिस्सलाम आए थे और अपनी आगोश में लिया था तो मौला अली ने आंखें खोली थी, उसी तरीके से जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए हैं तो आंखें नहीं खोली। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी आगोश में लिया तो जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम ने आंखें खोली। और जो सबसे पहली ज़ियारत अब्बास ने की थी वो अपने आका हुसैन की ज़ियारत की थी। मौला अब्बास ने जो सबसे पहले आकर के किसी का चेहरा देखा था दुनिया में तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का देखा था। तारीख मिलता है ये कौन है अब्बास, कहा ये इमाम हुसैन के लश्कर के अलमबरदार भी हैं। तो ये लश्कर के जो अलमबरदार हैं क्या ये बाद में लश्कर के अलमबरदार बने, कहा नहीं, जब परवरदिगार ने इनको पैदा किया तो अलमबरदार बना के भेजा। इसकी मिसाल ये है, इसका सबूत ये है कि जब जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आए तो इनके एक कांधे पे आलम की मोहर थी और एक कांधे में मशकीज़े की मोहर थी। सलात व सलाम ये है मौला अब्बास अलैहिस्सलाम कि आते ही साथी दुनिया में जो आंखें खोली हैं मौला अब्बास अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन की आगोश में आने के बाद आंखें खोली, जो पहली ज़ियारत की है वो मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की है। तारीख में मिलता है, मुतवातिर रवायत हैं, कुछ में ये मिलता है कि मौला अलैहिस्सलाम उस वक्त मदीने में थे, खबर पहुँचाई गई बाद में आए, और कुछ तारीख में मिलता है कि मौला अली अलैहिस्सलाम कहीं बाहर गए हुए थे, जब लौट के आए तो जनाब उम्मुल बनीन ने जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम को उनके सामने पेश किया, आप जिस तरीके से चाहे सुन सकते हैं, मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का जिक्र करना मकसूद है, आप चाहे फजाइल की नियत से सुने चाहे मसाइफ की नियत से सुने, मेरा मकसद जो है वो मौला अब्बास की बातें आप तक पहुंचा देना है कि किस तरीके से मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का जिक्र किया जाए, हमें उनका जिक्र करना मकसूद है, ज़्यादा गुंजाइश नहीं है, मगर फिर भी क्योंकि मौला अब्बास से मंसूब ये मजलिस है तो उनका जिक्र ज़रूरी है। आज की जो तारीख भी मंसूब है वो भी जनाब मौला अब्बास अलैहिस्सलाम से बिलखसूस तारीख में मंसूब है। तारीख में मिलता है कि जनाब उम्मुल बनीन ने इमाम मौला अली अलैहिस्सलाम के हाथों में अब्बास को दे दिया। अब जो मौला अब्बास ने हाथों को देखा, तारीख में मिलता है कि आप ज़रा गौर कीजिए, फितरत का तकाजा है जब भी माँ किसी बच्चे को अपने बाप की आगोश में देती है तो बच्चे का चेहरा नहीं देखती है बल्कि बाप का चेहरा देखा करती है, बाप का चेहरा देखा करती है। जब बाप का चेहरा देखा, मौला अली अलैहिस्सलाम का चेहरा देखा तो देख क्या देखती हैं जनाब उम्मुल मोमिनीन कि मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हाथों को देखा, मौला अली ने अपने उनके हाथों को देखा और नन्नी नन्नी कलाइयों को चूमना शुरू किया। और तारीख मिलती है जैसे ही मौला अली ने अलैहिस्सलाम ने अपने चेहरे को उठाया तो देखा कि मौला अली की आँखों से अश्क जारी हैं, मौला अली की आंखों से अश्क जारी हैं। जनाब उम्मुल मोमिनीन ने तड़प के पूछा, क्या हजरत, क्या आका, क्या मेरे बच्चे में कोई कमी है जिसे देख करके आप उसके हाथों को देख करके रंजीदा हो गए, आप अश्कबार हो गए? कहा नहीं उम्मुल मोमिनीन, मैं वो देख रहा हूँ जो तुम नहीं देख रही हूँ, ये वो हाथ हैं जो मेरे हुसैन पर यह कुर्बान कर देगा। तो यह है मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की मंजिलत कि मौला अली अलैहिस्सलाम बोसे नजर लेते हुए आते हैं। एक वाकया और आपके सामने पेश करना है कि एक मरतबा कमसनी का आलम है जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम का। हाँ, तारीख मिलता है कि मौला अली अलैहिस्सलाम जब इस दुनिया से जाने लगे, 19वीं रमज़ान गुजरी, 20वीं रमज़ान गुजरी। हाँ, तारीख मिलता है एक एक को वसीयत जनाब इमाम अली अलैहिस्सलाम करते हुए नज़र आ रहे हैं और सबको इमाम हसन अलैहिस्सलाम के सुपुर्द करते हुए नज़र आ रहे हैं। हाँ, वसीयतें कर रहे हैं, देखो यतीमों का ख्याल रखना, देखो अपने पड़ोस में ख्याल रखना, देखो कोई भी भूखा ना रहने पाए, देखो तुम लोग कुरान सबसे आपने आगे आगे रखना और कोई दूसरा कुरान में सबकत ना ले जाने पाए, तुम्हें कुरान के साथ में रहना है, कुरान पर अमल करने में कोई दूसरा तुमसे आगे ना निकलने पाए, ये वसीयत करते चले जा रहे हैं। सबको एक दूसरे के सबूत करते हुए नज़र आ रहे हैं, सबको इमाम हसन के सबूत करते हुए नज़र आ रहे हैं। इमाम हुसैन को इमाम हुसैन को जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम के सबूत किया, वसीयत इमाम हुसैन हसन अलैहिस्सलाम से करते हुए नज़र आ रहे हैं।
तारीख मिलता है जब सबको वसीयत कर चुके तो तारीख मिला जनाब उम्मुल मोमिनीन हाँ मौला अली अलैहि सलाम के पास आई। आने के बाद कहा ए वालियो सरदार मेरे बच्चे से कोई गुनाह हो गया है, मेरे बच्चे ने कोई खता कर दी है या उससे आप नाराज हैं। आपने सबको तो हसन के सपुर्द किया मगर मेरे अब्बास को किसी के सपुर्द ना किया। हाँ खास तमन्ना एहतमाम है जनाब अब्बास अलैहि सलाम के लिए। कहा है उम्मुल बनीन नहीं नहीं मैंने सबको तो हसन के सबूत किया है मगर ये जो ये अब्बास है मैंने हुसैन के लिए मांगा था इसलिए मैं हुसैन के सबूत करूंगा। उसके बाद हुसैन को बुलाया कहा ये अब्बास तुम्हारे सुपुर्द है जज़ाकुम रब्बुकुम खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गम शहीदुश्शहदा के। ना किस तरीके से जनाब अब्बास अलैहि सलाम के मसायब को बयान किया जाए, किस तरीके से उनके मसायब को आपके सामने पेश करूं कुछ समझ में नहीं आता। तारीख मिलता है कौन सी रवायत को ऐसे पढ़ा जाए कि जनाब अब्बास अलैहि सलाम के मसायब का हक अदा हो जाए। जो भी तारीख जो भी रवायत ख्याल में आती है जब सोचता हूं तो दिल कांप उठता है। हाँ कितने मसायब मौला अब्बास पे गुजर गए, जरा अब्बास जैसे सजा बहादुर से कोई पूछे। तारीख मिलता है जब खयाम हुसैनी कर्बोबला में जनाब अब्बास ने नफ्स कर दिए तो हुक्म हुआ आगे खयाम हुसैनी हटा लिए जाएं। अब तारीख में मिलता है कि जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम को गैज आ गया, कहा किस में मजाल है जो खैमे हटा दे, ये खैमे हटा दे। पता चला कि जनाब ज़ैनब से खबर कहलवाई गई कि हाँ शेर को गैज आ गया है। अब ज़ैनब तुम ही अब्बास को संभाल सकती, तुम्हें अब्बास को संभाल सकती हूँ। एक मरतबा हुक्म आया जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम के करीब पहुंचे, हाँ ये उनके पास हुक्म पहुंचा, कहा शहजादी ने आपको याद किया है। अब जो शहजादी का नाम सुना हाँ खत खींच के चले गए। देखो कोई इस खत को करीब पार न करना, जिसने खत को पार किया तो वो अपनी जिंदगी का खुद जिम्मेदार है। ये कह के जनाब ज़ैनब के करीब आए, जनाब ज़ैनब के करीब आए तो जनाब ज़ैनब ने मौला अब्बास से कुछ ना कहा, बस इतना कहा अरे भाई जरा तुम बैठ जाओ। जनाब अब्बास अलैहि सलाम हाँ दो जानू होके जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के सामने बैठ गए। उसके बाद जनाब ज़ैनब जनाब अब्बास के करीब आई, आने के बाद में जनाब अब्बास के बालों में उंगलियां फेरने लगी और फेरते हुए ये कहा भाई सुना है तुम्हें गैस आ गया, भाई मैंने सुना तुम्हें गैस आ गया है। अरे भाई अब्बास इन खैमों को हटा लो, यही मसलियत है। एक मरतबा जनाब अब्बास अलैहि सलाम ने सर को झुका लिया, ऐ शहजादी जो आपका हुक्म सर आंखों पर मगर मैं किस तरीके से खैमों से हटाऊं, जिन हाथों से खैमों को नफ्ज किया था उन हाथों से किस तरीके से खैमों को उठाऊं। कहा नहीं भैया अब्बास ये मेरा हुक्म है। एक मरतबा तलवार को जनाब ज़ैनब के आगे पेश कर दी, ऐ बहन ज़ैनब अब ये तलवार ना चलेगी, अब ये तलवार ना चलेगी। हाँ ये मंजर भी हमने देखा जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम जैसे शजा बहादुर के लिए ये बहुत बड़ा मरहला था। हाँ खैमा खयाम हुसैनी हटा लिए गए। तारीख में मिलता है कि वक्त बीतता चला जा रहा है, हाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बच्चों पर पानी बंद कर दिया गया, हाँ खयाम हुसैनी में एक कतरा पानी ना रहा। हाँ तारीख मिलती है बच्चों की अलाताश की आवाज़ें बुलंद हो रही हैं, हाँ जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम आ रहे हैं, जंग में जाने की इजाज़त मांग रहे हैं मगर मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं, जंग में जाने की इजाज़त नहीं देते हैं। बस यही कहते हुए नजर आते हैं कि तुम तो मेरे लश्कर के अलमबरदार हो, मैं तुम्हें जंग में जाने की इजाज़त कैसे दे सकता हूँ। अब मौला अब्बास अलैहिस्सलाम क्या करें। एक मरतबा देखा कि वह नन्हे नन्हे बच्चे हैं और ये नन्हे नन्हे बच्चे अलाताश की आसदाएं बुलंद कर रहे हैं। अब्बास जैसे शजा बहादुर से रहा ना गया, करीब आए इमाम के, आया कहा जंग में जाने की इजाजत तो नहीं है, लड़ने की इजाजत तो नहीं दे सकते हैं, क्या पानी की सवील की इजाजत दे सकते हैं। एक मरतबा जनाब सकीना आई, लो इजाजत मिली, जनाब सकीना ने मशकीजे को अलम में बांधा,
जनाब सकीना ने मशकी जेब के आलम में बांधा। हाँ बस मैं एक रवायत पढ़ना चाहता हूँ तो फिर आगे की मंजिल तारीख मिलता है कि मैंने एक मसायब की रवायत ये पढ़ी कि कोई भी शहीद जब इस दुनिया से जाने लगा और जब खैमे से रुखसत होने लगा तो कोई भी बीवी अपने खैमों से बाहर ना निकली, सारी बीवियां अपने खैमों के अंदर रहीं, मगर जब जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम रुखसत होने लगे तारीख मिलता है कि अल्लामा रशीद तुराबी कहते हैं कि जब जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम खैमे से बाहर जाने लगे ये मंजर किसी शहीद के जाने पे नजर नहीं आया, मगर अजब मंजर है जब अब्बास खैमे से जाने लगे सारी बीवियों ने अपने खैमों से पर्दे उठा लिए, सारी बीवियां बाहर निकल करके आ गई, अरे अब्बास तुम्हारे रहने से हमारा पर्दा सलामत था, अब हमारी पर्दे की निगेदानी कौन करेगा, लो अब्बास रुखसत हो रहे हैं। जनाब सकीना ने मशकीजे को बड़ी आरजू के साथ बांधा था कि मेरा चचा अब्बास है हमारे लिए सबील का इंतजाम कर देगा। एक मर्तबा मौला अब्बास मैंने बीच की रवायतों को छोड़ दिया, एक मर्तबा मौला अब्बास अलैहिस्सलाम मैदान कारजार में आए, हाँ मशकीजा हाथ में लिया आलम में सजा हुआ है, एक मर्तबा घाट पे कब्जा किया, हाँ घोड़े को तराई में लेकर के गए, हाँ मशकीजे में पानी को भरा, अब भर के जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम खयाम हुसैनी की तरफ जा रहे हैं। एक मर्तबा जब खयाम हुसैनी की तरफ बढ़ रहे थे तो लोगों ने कहा कि देखो एक कतरा पानी भी अगर हुसैन के खैमे में पहुंच गया तो हम कयामत तक उनसे जंग लड़ते रहेंगे, हम उनसे नहीं जीत पाएंगे, एक कतरा पानी भी खयाम हुसैनी में नहीं पहुंचना चाहिए। मगर अब्बास हैं अपने घोड़े को एड़ देते हुए आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। अब्बास की जो सारी कोशिश है वो यही है कि किसी तरीके से पानी खयाम हुसैनी में पहुंच जाए, क्योंकि बच्चे 3 दिन के भूखे प्यासे हैं। इसी अशरा में तारीख मिलता अब्बास घोड़े को दौड़ाते हुए आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। किसी शकी ने खजूर के पीछे से छुप के वार किया, अब्बास का बाया बाजू कलम हो गया, एक मर्तबा जब बाजू कलम हुआ आलम झुका, अब्बास ने दाहिने बाजू से आलम को संभाला, अब अब्बास है दाहिने बाजू से आलम को संभाले हुए हैं, आलम आगे बढ़ता चला जा रहा है, एक और वार हुआ लो दाहिना बाजू भी कलम हो गया, अब आपका आका क्या करे, आलम झुक गया, अब मशकीजे को दांतों से संभाला, मगर हुसैन जनाब अब्बास की हिम्मत है कि जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। एक मर्तबा उम्र साद ने देखा तो हुरमुला मलून को बुलाया, अरे हुरमुला अब्बास की जान उनके जिस्म में नहीं है, अब्बास की जान मशकीजे में है, हुरमुला ने मशकीजे का निशाना लगाया, अब जो तीर चला और तीर से मशकीजे छिड़ा पानी बहा, अब जो अब्बास की डाढ़स टूट गई, जो हुसैन के खैमे की तरफ हाँ घोड़े का रुख मोड़ लिया, अब चारों तरफ से हमले हो रहे हैं, कोई तीर मार रहा है कोई नैजे मार रहा है, हाँ मैं अपनी मलिस को तमाम कर देता हाँ मगर मैं अब्बास की रुखसत को बयान करना चाहता हूँ, किस तरीके से इस दुनिया से रुखसत हुए, तारीख मिला, एक मर्तबा सर पे गुर्ज का वार हुआ, हाँ घोड़े से संभला ना गया, घोड़े से जमीन पे तशरीफ लाए, उधर हुसैन ने आवाज दी, अरे अब्बास तुम्हारे मरने से मेरी कब्र टूट गई, हुसैन अब्बास के लाशे के करीब पहुंचे, अब जो देखा कि अब्बास हैं हाँ कर्बला की जमीन पे तड़प रहे हैं, अब्बास के सर को जानू पे रखा, मगर मौला अब्बास हैं सर को जानू से हटा लेते हैं, कहा है अब्बास कोई तकलीफ है, कहा हाँ का मेरे एक आँख खून से भरी हुई है, एक आँख में तीर पेवस्त है, जब मैं इस दुनिया में आया था तो आपकी ज्यारत की थी, अब ये तमन्ना है कि जब दुनिया से जाऊं तो आपके चेहरे की ज्यारत करें, आप तो
दरगाह हजरत अबुल फजल अब्बास में बैठे हुए हैं। ये सोच के मसायब सुनिएगा कि एक मरतबा अब्बास ने ख्वाहिश जाहिर की, हुसैन ने खून को साफ किया, आतीर को आंखों से निकाला, कहा अब्बास ज्यारत करो, अब्बास ज्यारत करो। हाँ मौला अब्बास अलैहिस्सलाम ने हुसैन के चेहरे की ज़ियारत की, कहा कुछ और तमन्ना है, कहा ये तमन्ना है कि मेरा लाशा खैमे में ना ले जाइएगा, मेरा लाशा खैमे में ना ले जाइएगा, क्योंकि मैं अपनी भतीजी से वादा करके आया था कि तेरे लिए पानी की सबील करूंगा, मगर मैं पानी की सबील न कर सका, बेहद शर्मिंदा हूँ, इसलिए मेरा लाशा खैमे में ना ले जाइएगा। आजादाराने हुसैन, इसलिए आपने देखा होगा कि सबके ताबूत निकलते हैं मगर आका का आलम निकाला जाता है, क्योंकि आलम हुसैन लेकर के गए थे। एक मरतबा हुसैन ने कहा है अब्बास तुमने अपनी सारी ख्वाहिशें पूरी कर ली, जरा मेरी भी ख्वाहिश को पूरा कर दो, तुमने मुझे जिंदगी भर आका का एक मरतबा मुझे भाई कह के बुला लो। कहा नहीं आका, अम्मा ने वादा किया है अब्बास जब तक जिंदा रहे आका कहना भाई न कहना, भाई वाले वक्तों को दे रहा है, कहा ठीक है आप इमाम हुक्म दे रहे हैं तो मैं मानूंगा, मगर जरा एक बात मेरी भी मान लीजिए कि जैसे ही मैं आपको आका कहूँ मेरी रूह जन्नत को परवास कर जाए। एक मरतबा अब्बास ने हुसैन को भाई का, अब्बास की रूह जन्नत को परवास कर गई, हुसैन जारो कतार गिरिया कर गए। अरे अब्बास तुम्हारे मरने से मेरी कमर टूट गई, खैमों में आलम आया, सकीना ने कहा अरे अम्मू मैं पानी का शिकवा न करूंगी, आप वापस आ जाइए, आपसे बच्चों ने अल्लाह तस की सदाएं बुलंद कर दी, बीबियों में कोहराम बरपा हो गया, हमारी चादर का मुहाफ़ है अल्लाह हमारा निगेबान। चलो बच्चे आगे चलो आगे चलो साइड हो बेटा साइड हो परचम लगे पीछे चलो परचम लगे पीछे
करो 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 करो
Thank you.
यतीमा मेरे चचा चढ़ने पर मेरा गला रस्सी में बंधेगा मेरे चचा पार करती तीनोहा चकियतीमा मेरे चचा क्या गुजरी जो पानी नहीं लाए अब्बास आए अब्बास आए
धारे शबीर, एक बीमार है उसको भी किया सब ने असीर, कौन पर दे का मुहाफिज है सिवाए जिगर है मैं इधर प्यासा हूँ, क्या कहूँ कितना सकीना से मैं शर्मिंदा हूँ, आने का वादा किया था नहीं आए आपास, आए आपास जब रिश्ता है जो पर जाम बंधान समीजा है, इसका मतलब है कि जिंदा है बपाए आराम से आराम से। हमारा टीम लगा हुआ है, नहीं अभी जुलूस आया तब कर Thank you.